डिलीवरी के बाद से शुरू हुआ? यस मैम। तब से ऐसे ही दर्द में ही हो? यस मैम। कितना साल हो गया? 3 साल? 3 years। ठीक है, चलो आज इसको ना ठीक करते हैं। ओके मैम। इस एंगल में भी दर्द होता है आपको? यस मैम। ठीक है, चलो आज इसको ठीक करते हैं। मैम दर्द बहुत होता है, घूमने फिरने से, बैठने से बहुत दर्द होता है। ठीक है, आज इसको ठीक करते हैं। ओके मैम। ढीला छोड़ना। जो शियाटिका का दर्द है ना, यहाँ से होता हुआ ऐसे जाता है नीचे नीचे पिंडलियों तक जाता है। तो आज हम इसी का ट्रीटमेंट करेंगे। नीचे वाली लेग सीधी करो, हाथ ऐसे पकड़ लो। ठीक है, रिलैक्स छोड़ना है बॉडी को। इसको पकड़ के रखो यहाँ पे, लंबी सांस लो, छोड़ो, बस परफेक्ट। यहाँ से थोड़ा आगे आ जाओ, बस नीचे वाली लेग से इसको ऐसे पकड़ लो, पकड़ के रखो, हाथ को पकड़ के रखो। यस, लंबी सांस लो, छोड़ो, बस छोड़ दो। 8 महीना हो गया अभी? हाँ। प्रेगनेंसी से पहले नहीं था? नहीं। फीडिंग कर रहे हो? हाँ हाँ। फीडिंग के टाइम में भी दिक्कत होती है? हाँ दिक्कत होती है। ढीला छोड़ो। पकड़ते रहना, इसको ऐसे रखना। इसको ऐसे करना, ऐसे करो। ठीक है, हाथ को ऐसे पकड़ना। इस पॉइंट पे दर्द है आपको? हाँ यही दर्द है मुझे। ओके, ये वाला पॉइंट है ना? हाँ, अभी आप दबा भी रहे हो तो पेनफुल है। ओके ठीक है, चलो आज इसका ट्रीटमेंट करेंगे।
पैर को ऐसे लेके जाओ, हल्का। ढीला छोड़ो। ओह, ढीला छोड़ो। पैर को ऐसे लेके जाओ, हल्का। इस वाले पॉइंट पे दर्द है, चलो आज इसको ठीक करते हैं। तो सीधा करना है और इसको यहाँ से लॉक करो, ठीक है। इसको सीधा करना है, इसको यहाँ से लॉक करना है। अभी ऐसे रखना है पैर को, हाथ को यहाँ पे रखो, यहाँ रखो, ठीक है। पकड़ो, हाथ को ऐसे पकड़ो और यहाँ पे लॉक करो, यहाँ पे, ठीक है। बस ढीला रखना, हल्का सा खोलो, ढीला छोड़ना। हाँ, इस वाले पॉइंट पे दर्द है ना। पैर को बाहर ले लो, दोनों पैर को बाहर लो, सांस लो। अभी ढीला छोड़ो। इस पॉइंट पे दर्द है आपको। जी मैम, अभी 2 मंथ्स पहले मैं चेयर से गिर गई थी, तो इसी प्लेस पे कंटिन्यूअसली पेन होता है। ठीक है, चलो आज इसका करेक्शन करते हैं।